अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ हकीम मोहम्मद सुलेमान ख़ान। आज यूनानी का आपको एक ऐसी दवा बता रहा हूँ जो सदियों से इस्तेमाल होती है सर्दी ज़ुकाम में। ये देख रहे होंगे आप, हमदर्द का जोशांदा। जोशांदा जब इस्तेमाल किया जाता है जब बलगम को निकालना होता है। अगर आपको खांसी हो रही है, नज़ला ज़ुकाम हो रहा है, बार बार रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शंस हो रहे हैं, तो आप जोशांदे का इस्तेमाल करिए। ये रॉ फॉर्म में आता है, जड़ी बूटियाँ होती हैं इसके अंदर 6 से 7। वो आप पानी में 2 से 3 गिलास पानी में आप इसको उबालिए। जब 1 गिलास पानी रह जाए तो इसको चाय की तरह गरम गरम पिए। जब आप इसको पिएंगे तो आपका कंजेशन जो है वो भी ख़त्म हो जाएगा, नज़ला ज़ुकाम भी ठीक हो जाएगा और खांसी में भी बहुत ज़्यादा फ़ायदा करता है। थैंक यू।